सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। आई होप ऑल आर यू डूइंग गुड टू। सो एवरीवन, जैसा कि आप सभी जानते हैं, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग हरिद्वार के द्वारा यूकेपीएससी असिस्टेंट स्टैटिस्टिकल ऑफिसर का जो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया था 6 से 8 अक्टूबर या 9 अक्टूबर के बीच में करवाया गया था। तो उसी से रिलेटेड उत्तराखंड लोक सेवा आयोग हरिद्वार के द्वारा एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन निकाली है कि जो अभ्यर्थी जो है मिनिमम 40% मार्क्स क्वालिफाई कर लेंगे, उनको जो है आपका टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। तो समझते हैं कि उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के द्वारा जो अन्वेषक कम संगणक एवं सहायक सांख्यिकी अधिकारी परीक्षा 2023 के संबंध में जो नोटिफिकेशन निकाला है, क्या निकाला है देखते हैं। इसमें यह कहा गया है कि एतद्द्वारा सूचित किया जाता है कि अन्वेषक कम संगणक सहायक सांख्यिकी अधिकारी परीक्षा 2023 के अंतर्गत विभिन्न विभागों में समूह क के अंतर्गत अन्वेषक कम संगणक एवं सहायक सांख्यिकी अधिकारी के जो रिक्त 227 पदों पर सीधी भर्ती द्वारा चयन हेतु जो विज्ञापन निकाला गया था, विज्ञापन संख्या ये दिया है। और जो विज्ञापन निकाला गया था, कब निकाला था, 7 फरवरी 2024 को प्रकाशित किया गया था। उक्त पदों पर चयन के संबंध में विज्ञापन के मुख्य बिंदु संख्या 14 के उपबिंदु 33 में अभ्यर्थियों को कंप्यूटर संचालन के आधारभूत ज्ञान की परीक्षा, यानी कि जो कंप्यूटर संचालन की जो बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, एवं जिन विभागों या पदों हेतु संगत सेवा नियमावली में टंकण परीक्षा का प्रावधान है, यानी कि जिसमें जो है आपका कंप्यूटर संचालन के आधारभूत ज्ञान की परीक्षा होगी, और जिनमें टंकण परीक्षा होगा, जिनमें टाइपिंग टेस्ट होगा, में अर्ह एवं लिखित मुख्य परीक्षा, यानी कि जो आपका जो उन्होंने लिखित मुख्य परीक्षा दिया है वस्तुनिष्ठ प्रकार में प्राप्त अंकों की मेरिट के आधार पर किए जाने का उल्लेख है। यानी कि उनको जो है आपका जो कंप्यूटर बेसिक नॉलेज का जो टेस्ट होगा, परीक्षा होगी, और जो कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट होगा किसके आधार पर होगा, जो आपने जो है एग्ज़ाम दे दिया है उसके आधार पर। जल्द ही यूकेपीएससी के द्वारा रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तब तक बने रहें आप हमारे साथ। और कौन कौन किस सब्जेक्ट से है, जो अभ्यर्थी जो है इकोनॉमिक्स से हैं, कृपया करके नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें, और आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं इस पर भी अपनी राय दें। इससे हम यह अनुमान लगा लेंगे कि उत्तराखंड एएसओ की जो इकोनॉमिक्स की कट ऑफ रहेगी वो कितनी रहेगी। तो इसमें जो है निम्न सूचनाएं यूकेपीएससी के द्वारा दी गई है। इस संबंध में अन्वेषक कम संगणक उच्च शिक्षा विभाग, यानी जो हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट है, की सेवा नियमावली उत्तराखंड उच्च शिक्षा विभाग समूह गौ सेवा नियमावली में 2011 के भाग 5 नियम 15(9) के एवं 15(12) में उल्लेखित प्राविधान के क्रम में उक्त पद पर निम्नानुसार चयन किया जाएगा। यानी कि जो हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट है उसमें इसके आधार पर जो है चयन किया जाएगा। यानी कि आप देख सकते हैं इसमें जो है इस प्रकार है। और इसमें जो हिंदी टंकण परीक्षा के संबंध में अंकों का विवरण एवं प्रावधान निम्नवत होगा। यानी कि जो आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, यानी 4000 की डिप्रेशन पर आवर को जो है इसमें उत्तीर्ण घोषित किया जाएगा, और अर्थात 10 मिनट की अवधि में न्यूनतम 667 की डिप्रेशन करने आवश्यक है। अगर आप जो है कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट कर रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो मिनिमम आपको 10 मिनट में 667 की डिप्रेशन करने आवश्यक है 10 मिनट में, और 4000 की डिप्रेशन प्रति घंटा अर्थात 667 की डिप्रेशन की गति प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी को 20 अंक दिए जाएंगे। अगर आप 10 मिनट में जो है
667 की डिप्रेशन पर आवर डिप्रेशन कर लेते हैं तो आपको जो है उसमें उत्तीर्ण घोषित किया जाएगा। आप देख सकते हैं कि जो आपका गति है, टाइपिंग स्पीड की स्पीड है 4000 की डिप्रेशन वाले को 20 मार्क्स मिलेंगे, 4001 से 5000 की डिप्रेशन वाले को 25 अंक। इसी प्रकार ये है। कंप्यूटर टंकण परीक्षा हिंदी 50 अंक की होगी। जो आपका कंप्यूटर टंकण परीक्षा होगी वो 50 मार्क्स की होगी, जिसमें आपका 4000 की डिप्रेशन प्रति घंटा की गति अनिवार्य होगी। अर्थात उस अभ्यर्थी को उत्तीर्ण घोषित किया जाएगा जिसने जो है 4000 की डिप्रेशन से कम गति प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी को उत्तीर्ण घोषित नहीं किया जाएगा। 4000 की से आपसे डिप्रेशन ने आपने अबव कर रखा है या 4000 की प्रति आवर कर रखा है तो आपको उत्तीर्ण घोषित किया जाएगा। और आपको जो टाइमिंग दिया जाएगा उसमें ओनली 10 मिनट का दिया जाएगा। 10 मिनट में आपको न्यूनतम जो स्पीड रखना है 667 की डिप्रेशन की रखनी है। तब तक के लिए बने रहें और कमेंट में ज़रूर मेंशन करें कि आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं और आप कौन कौन से सब्जेक्ट्स हैं। धन्यवाद।